किसी जंगल में टूनी चिड़िया अपने बेटे चुन्नू के साथ एक सेब के पेड़ पर रहती थी। एक दिन वो चुन्नू से कहती है, बेटा मैं आपके लिए खाना लेने जा रही हूँ, इधर ही रहना, कहीं दूर मत जाना। अपनी माँ के जाने के बाद वो वहाँ से उड़ जाता है। करीब ही अंगूरों का एक बाग होता है, वो उसमें चला जाता है और वहाँ से अंगूर तोड़कर खाने लगता है। अचानक वहाँ माली आ जाता है और उसे देखकर बहुत गुस्से होता है और उसे एक पिंजरे में बंद कर लेता है। माली को बहुत नींद आती है और फिर वो पिंजरे के करीब ही सो जाता है। टूनी चिड़िया अपने बच्चे को ढूंढते ढूंढते वहाँ आ जाती है और माली को सोया हुआ देखकर बहुत खुश होती है और पिंजरे से अपने बच्चे को निकाल लेती है। फिर चुन्नू और टूनी चिड़िया दोनों घर वापस चले जाते हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।